मैं भावना भाता हूँ, वो भावना जो पंडित रामचरित उपाध्याय ने रत्नाकर पंचविंशतिका के रूप में लिखी है, वही मेरा जीवन है। एक एक शब्द गौर से सुनते हुए, लेकिन ध्यान रखें, शरीर में कहीं पर भी कोई तनाव पैदा ना हो। भजन एक एक शब्द में डूब जाना है, अनुभव करना है, जितने अपराध मैंने किए हैं वे सब आचार्यों ने कैसे जान लिए, कैसे उसको ग्रंथों में लिख दिया। धन्य है आचार्यों की प्रज्ञा। शुभ के लिके आनंद के धन के मनोहर धाम हो, नरनाथ से सुरनाथ से पूजित चरण गत काम हो। सर्वज्ञ हो सर्वोच्च हो, सबसे सदा संसार में प्रज्ञा कला के सिंधु हो, आदर्श हो आचार में। संसार दुख के वैद्य हो, त्रैलोक के आधार हो। जय श्री रत्नाकर प्रभु, अनुपम कृपा अवतार हो। गत राग है विज्ञप्त मेरी, मुग्ध की सुन लीजिए, क्योंकि प्रभु तुम विज्ञ हो, मुझको अभय वर दीजिए। माता पिता के सामने बोली सुना कर तोतली, करता नहीं क्या अज्ञ बालक बाल्यवश लीलावली। अपने हृदय के हाल को त्यों ही यथोचित रीति से मैं कह रहा हूँ आपके आगे विनय से प्रीति से। मैंने नहीं जग में कभी कुछ दान दीनों को दिया, मैं सच्चरित भी हूँ नहीं, मैंने नहीं तप भी किया। शुभ भावनाएं भी हुई अब तक न इस संसार में, मैं घूमता हूँ व्यर्थ ही भ्रम से भवो दधिधार में। क्रोधाग्नि से हो रात दिन हा जल रहा हूँ हे प्रभु, मैं लोभ नामक सांप से काटा गया हूँ हे विभो। अभिमान के खलग्राह से अज्ञान वश मैं ग्रस्त हूँ, किस भांति हो स्मृत आप माया जाल से मैं त्रस्त हूँ। लोकेश पर हित भी किया मैंने न दोनों लोक में, सुखलेश भी फिर क्यों मुझे हो, झीकता हूँ शोक में। जग में हमारे से नरों का
जन्म ही बस व्यर्थ है। मानो जिनेश्वर वह भवों की पूर्णता के अर्थ है। प्रभु आपने निज मुख सुधा का दान यद्यपि दे दिया, यह ठीक है पर चित्त ने उसका न कुछ भी फल लिया। आनंद रस में डूब कर संवृत वह होता नहीं, है वज्र सा मेरा हृदय कारण बड़ा बस है यही। रत्नत्रयी दुष्प्राप्य है प्रभु से उसे मैंने लिया। बहु काल तक बहु बार जब जग का भ्रमण मैंने किया, हाँ खो गया वह भी विवश मैं नींद आलस के रहा। बतलाइए उसके लिए रोऊं प्रभु किसके यहाँ। संसार ठगने के लिए वैराग्य को धारण किया, जग को रिझाने के लिए उपदेश धर्मों का दिया। झगड़ा मचाने के लिए मम जीभ में विद्या बसी। निर्लज्ज हो कितनी उड़ाऊं हे प्रभु अपनी हंसी। पर दोष को कह कर सदा मेरा वचन दूषित हुआ। लख कर पराई नारियों को हाँ नयन दूषित हुआ। मन भी मलिन है सोच कर पर की बुराई हे प्रभु। किस भांति होगी लोक में मेरी भलाई हे प्रभु। मैंने बढ़ाई निज विवशता हो अवस्था के वशी। भक्षक रतीश्वर से हुई उत्पन्न जो दुख राक्षसी। हाँ आपके सम्मुख उसे अति लाज से प्रकटित किया। सर्वज्ञ हो सब जानते स्वयमेव संस्रति की क्रिया। अन्यान्य मंत्रों से परम परमेष्ठि मंत्र हटा दिया। सच्छास्त्र वाक्यों को कुशास्त्रों से दबा मैंने दिया। विधि उदय को करने व्रथा मैंने कुदेवाश्रय लिया। हे नाथ यो भ्रम वस अहित मैंने नहीं क्या क्या किया। हाँ तज दिया मैंने प्रभु प्रत्यक्ष पाकर आपको। अज्ञान वस मैंने किया फिर देखिए किस पाप को। वामाक्षियों के राग में रत हो सदा मरता रहा। उनके विलासों के हृदय में ध्यान को धरता रहा। लख कर चपल द्रग युवतियों के मुख मनोहर रसमयी। जो मन पटल पर राग भाव की मलिनता बस गई। यह शास्त्र निधि के शुद्ध जल से भी न क्यों धोई गई।
बतलाइए यह आप तो मम बुद्धि तो खोई गई। मुझ में न अपने अंग के सौंदर्य का आभास है, मुझ में न गुण गण है विमल न कला कलाप विलास है। प्रभुता न मुझ में स्वप्न को भी चमकती है देखिए, तो भी भरा हूँ गर्व से मैं मूड हो किसके लिए। हाँ नित्य घटती आयु है पर पाप मति घटती नहीं। आई बुढ़ौती पर विषय से कामना हटती नहीं। मैं यत्न करता हूँ दवा में धर्म मैं करता नहीं। दुर्मोह महिमा से ग्रसित हूँ नाथ बच सकता नहीं। अघ पुण्य को भव आत्म को मैंने कभी माना नहीं। हाँ आप आगे हैं खड़े दिननाथ से यद्यपि यहीं, तो भी खलों के वाक्य को मैंने सुना कानों व्रता। धिक्कार मुझको है गया मम जन्म ही मानो व्रता। सत्पात्र पूजन देव पूजन कुछ नहीं मैंने किया। मुनि धर्म श्रावक धर्म का भी नहीं सविधि पालन किया। नर जन्म पाकर भी व्रता ही मैं इसे खोता रहा। मानो अकेला घोर वन में व्यर्थ ही रोता रहा। प्रत्यक्ष सुख कर जिन धर्म में प्रीत मेरी थी नहीं। जिन नाथ मेरी देखिए है मूढ़ता भारी यही। हाँ काम दुख कल्पद्रुमादिक के यहाँ रहते हुए हमने गवाया जन्म को धिक्कार दुख सहते हुए। मैंने न रोका रोग दुख उपभोग सुख देखा किया। मन में न माना मृत्यु भय धन लाभ ही लेखा किया। हाँ मैं अधम युवती जनों का ध्यान दित धरता रहा। पर नरक कारागार से मन में न मैं डरता रहा। सद्वृत्ति से मन में न मैंने साधुता ही साधिता। उपकार करके कीर्ति भी मैंने नहीं कुछ अर्जिता। शुभ तीर्थ के उद्धार आदि कार्य कर पाए नहीं। नर जन्म पारस तुल्य निज मैंने गवाया व्यर्थ ही। शास्त्रोक्त विधि वैराग्य भी करना मुझे आता नहीं। खल वाक्य भी गत क्रोध हो सहना मुझे आता नहीं। आध्यात्म विद्या है न मुझ में है न कोई सतकला। फिर देव कैसे यह भवो दधि पार होवेगा भला। सत्कर्म पहले जन्म में मैंने किया कोई नहीं। आसान ही जनमान्य में उसको करूंगा मैं कहीं।
इस भांति का यदि हूँ जिनेश्वर क्यों न मुझको कष्ट हो। संसार में फिर जन्म तीनों क्यों न मेरे नष्ट हो। हे पूज्य अपने चरित को बहु भांति गाऊं क्या वृथा। कुछ भी नहीं तुमसे छिपी है पाप में मेरी कथा। क्योंकि त्रिजग के रूप हो तुम ईश हो सर्वज्ञ हो। पथ के प्रदर्शक हो तुमी मम चित्त के मर्मज्ञ हो। दीनोद्धारक धीर आप सान्य नहीं है। कृपा पात्र भी नाथ न मुझ सार कहीं है। तो भी मांगू नहीं धान्य धन कभी भूल कर। अरहन केवल बोधि रत्न हो वे मंगल कर। श्री रत्ना कर गुण गान यह दुरित सबके हरे। बस एक यही है प्रार्थना मंगलमय जग को करे। हे बड़े बाबा, आपके चरणों के प्रसाद से मेरा यह जीवन शांत स्वभाव में बना रहे।